अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है जी? उम्मीद है सब दोस्त ठीक होंगे। तो आज बारिश का मौसम बना हुआ था, तो टर्की बर्ड मोबाइल नहीं खोला क्योंकि ये बच्चे थोड़े ज़्यादा ही छोटे हैं, क्योंकि ये अपना डिफेंस नहीं कर सकते। मुर्गी अगर होती तो वो बहुत ज़्यादा केयर करती है अपने बच्चों की। ये पागल सी है, ये इसको पता ही नहीं चलता कैसे संभालने हैं बच्चे। वैसे तो रोज़ाना ने खोते थे, फीड शीट डाल दी है इधर ही। तो ये मोर भी इधर ही। ये मोर ने अपने सारे पंख जो है फेंक दिए। मोर ने अपने सारे पर फेंक दिए। अभी एक दो ही मेरे ख्याल में आते हैं, क्योंकि फिर ये निकालेगा भी नए। इसके तीन बच्चे बच्चे हैं। ये शहजादा इधर बाहर घूमता रहता है, इधर अकेला। एक जो मादी थी और टर्की फीमेल जो थी, वो मार दिया जंगली बिल्ली ने। बाहर गई है, उसने उधर ही उसने मार दिया। ये डक के लिए भरा हुआ है ये वाला पानी। डक के लिए रोका हुआ है। ये मोटर का पानी आता है ना इधर से, ये मोटर का पानी ये आ रहा है। उधर से पैप थोड़ा सा लीक किया हुआ है, ये पानी बता रही है डला। डक वो घूम फिर रही है, बारिश का इंतजार कर रही है।